We will be looking through the Gospel of Luke as how people cry out to the Lord Jesus. और हम लोग Gospel of Luke से देखेंगे कि कैसे लोग प्रभु यीशु को अपने पूरे हृदय से बुलाया था. And they that cried out to the Lord from the bottom of their heart, they never went empty-handed in life. और जिन लोगों ने अपने पूरे हृदय से प्रभु यीशु को बुलाया था, वो लोग कभी भी अपने जीवन में खाली हाथ वापस नहीं गए. They were never disappointed for calling upon the name of the Lord. और वो लोग कभी निराशा में नहीं पड़े थे जब उस उन लोग ने प्रभु यीशु को नाम करा. Many times we cry out to God when we are in desperation. कभी-कभी बहुत सारा समय हम प्रभु यीशु को तब बुलाते हैं जब हम लोग बहुत पीपल में पड़ते. And when answer doesn't come, और जब उत्तर वापस नहीं आता है, then we say, oh, God doesn't hear me. और तब हम सोचते हैं, परमेश्वर तो मैं मुझे सुनता ही नहीं. Whether it's useful to cry out to God at all. ये परमेश्वर को बुलाना सही है क्या नहीं, ये मुझे नहीं मालूम. And because of that attitude, they continue to live in their misery. और उसी attitude के लिए वो लोग वही दुर्दशा में ही पड़ रहे. So by this series from the Gospel of, it is my desire to inspire you to cry out to God in every situation. और इस वो ये जो सीरीज है जो मैं बोलने जा रहा इस लुक से, मैं चाहता हूँ कि आप लोग उत्साहित हो और प्रभु यीशु को पूरा दिल से बुलाएं. It is my desire to see you become hungry and thirsty to cry out to God. और ये मेरा बहुत एक इच्छा है मन में कि आप, मैं देखना चाहता हूँ आप लोग को कि आप लोग पूरा दिल से प्रभु को ढूंढे और उनको बुलाइए. Because unless we are desperate in crying out to God, जब तक हम लोग परमेश्वर को पूरा दिल से नहीं बुलाएंगे, things will not move in your heart. आपका दिल में भी चीजें नहीं, nothing will happen in your life. आप लोग का जीवन में कुछ भी नहीं होगा. You will be the, you will be the victim of your situation. आप लोग क्या होंगे, आप लोग परिस्थिति में फंस जाएंगे. You will be under the control of your situation. आप लोग अपना परिस्थिति आपका जीवन को कंट्रोल करेगा. You will not able to come out of your problems that you are facing. और आप लोग का जीवन में जो problems है उससे आप निकल नहीं पाएंगे कभी भी. But if you want to change your circumstance, लेकिन आप अगर अपना परिस्थिति को चेंज करना चाहते हैं तो, you want to see change come to your life and your family. अगर आप देखना चाहते हैं कि आपका खुद का जीवन में और का परिवार में चेंज आए, so I want you to hear these people how they cry out to God. मैं चाहता हूँ कि आप लोग ठीक से देखें कि इन लोगों ने कैसे प्रभु को बुलाया था. Last Sunday, Peter and his household cry out to Jesus to heal their mother-in-law. और बीते रविवार पीतर और उसका पूरा घराना प्रभु को पुकारा था, उसका जो मदर इन लॉ था उसको चंगाई पाने. And when God healed her, जब परमेश्वर ने उसको चंगाई दिया, that house became the house of God. वो घर परमेश्वर का घर बन गया. That became the headquarter for the Lord Jesus to start his ministry from Capernaum. और प्रभु यीशु का वो पहला स्थान हो गया, इतना दूर हो गया जहाँ से वो कपरनम तक प्रचार करने के. And not only the healing of his mother-in-law, खाली उसका जो mother-in-law था उसको ही चंगाई नहीं किया. The whole people of the city came to that house to be healed. और पूरा जो शहर का लोग उस घर में आए थे चंगाई पाने के लिए. And so long Jesus was there, there would be no sickness. और जब तक यीशु मसीह वहाँ पे था, वहाँ पे कोई भी बीमारी नहीं था. The presence of Jesus was so powerful in that town, in that house, because they cried out to him, said, Lord, we need you to come to our house to help us. और यीशु मसीह का उपस्थिति उस घर में और उसमें इतना शक्तिशाली रूप में था कि they called him to come to their house to help them. और उन लोग ने उनके उनको घर में बुलाया उसको सहायता करने के. And because of that, Jesus went there. और इसी कारण यीशु मसीह वहाँ पे गए थे. If Peter did not call, he would go to someone else's house. अगर पीतर ने पतरस ने उसको नहीं बुलाता तो वो दूसरे का घर में चला था. If you don't cry out to God, अगर आप लोग प्रभु को नहीं बुलाते दिल से, he is not going to force his way into your life. वो कभी भी फोर्स करके आपका घर में नहीं आए. If you don't open the door for him to come in, अगर आप लोग दरवाजा नहीं खोलते हैं उनको घुसने के लिए, he will still remain knocking at the door outside. वो वहाँ पे नॉक नॉक करके रह जाएगा. And if you didn't don't open on time, अगर आप समय पे दरवाजा नहीं खोलते, he will move on to other place. और दूसरा जगह में चला जाएगा. God will do his plan. परमेश्वर अपना प्रयोजन को करता रहेगा. But those people who do not respond, do not cry out to him, they'll miss. लेकिन जो लोग उनको रेस्पॉन्ड नहीं करते, उनको नहीं बुलाते, वो लोग मिस करेगा. Today we have a story of a leper. आज एक कहानी है, एक जो
कुष्ठ रोगी का। Let us read the text in Luke chapter 5 verse 12 to 16. आइए पढ़ेंगे Luke chapter 5 verse 12 to 16. Jesus was moving along into the town. यीशु मसीह वहाँ पे टाउन में घूम रहा था। And here comes a man who is covered with leprosy. और यहाँ पे एक व्यक्ति आता है जो लेप्रोसी कुष्ठ रोग से पड़ा हुआ था। And he saw Jesus. और उन्हें यीशु मसीह को देखा था। And he began to cry out to him. और जब उन्हें देखा उन्हें पूरा हृदय से पुकारना लगा। Because he cried out to him. क्योंकि उसने पुकारना शुरू कर दिया था। His life was completely changed. उनका जीवन पूरी चेंज हो गया। And not only his life. खाली उसका जीवन नहीं। But because of his crying out to Jesus. क्योंकि उसने मसीह को पूरा दिल से पुकार रहा था। Because of the demonstration of the mercy of God in his life. क्योंकि उसने देखा था परमेश्वर का दया को अपना जीवन में। Many other people also came to receive the same transformation. बहुत सारे लोग आए थे वही परमेश्वर का ट्रांसफॉर्मेशन पाने के। So I said there is a time and a place to see and cry out to Jesus. इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि एक समय है, एक जगह है, जहाँ पे हम प्रभु यीशु को बुला सकते हैं। The situation will not be always the same. You may not have a chance to cry out to Jesus sometimes. ये परिस्थिति आप लोग का जीवन में एक ही नहीं रहेगा। आप लोग का ऐसा भी नहीं रहेगा जब आपको कोई चांस नहीं रहेगा यीशु को बुलाने के। There may come a time when you would want to hear from God, but God will not be there. एक समय ऐसा भी आ सकता है कि आप परमेश्वर से सुनना चाहता है, लेकिन आप सुन नहीं पाएंगे, लेकिन परमेश्वर नहीं रहेगा। God may take you to a place where you long to go to church, but there may be no church. परमेश्वर आपको ऐसा जगह में भी ले जा सकता है, जहाँ पे आप चर्च में जाने चाहते हैं, लेकिन चर्च वहाँ पे नहीं रहेगा। And if we don't take the steps to see and cry out to Jesus, अगर हम लोग अपने steps को नहीं देखते हैं प्रभु यीशु को पुकारने के लिए, we may miss the chance to be cleansed, healed, and be blessed. हम लोग क्या होगा? हम लोग चांस को खो सकते हैं साफ होने के लिए, blessed होने के लिए और चंगाई को पाने। Jesus is willing, but he will never impose himself. ये यीशु मसीह मांग रहा है, लेकिन वो अपने आप को कभी फोर्स नहीं करेगा। And leprosy here is the symbolism of sin. और यहाँ पे जो कुष्ठ रोग है, ये symbolism है पाप का। Leprosy and sin are synonymous in the Bible. और लेप्रोसी और जो कुष्ठ रोग और पाप जो है, ये एक ही जैसा बताता है बाइबल में। So here we see the event of this man who is covered with leprosy. और यहाँ पे हम देख सकते हैं इस परिस्थिति को, ये व्यक्ति का जो पूरा कुष्ठ रोग से ऊपर से नीचे तक भरा हुआ था। And the first thing we see, Jesus comes to a town. He's passing along. और पहला चीज हम देख सकते हैं कि यीशु मसीह एक टाउन से वो पार हो रहा था। It's not guaranteed that Jesus will always come to that town. ये गारंटी भी नहीं था कि यीशु मसीह रोज उस टाउन में आए। But this day he was passing by. लेकिन उस दिन वो टाउन से वहां से जा रहा था। And as he was in the town, जब वो टाउन में था, this man appears to have heard something about Jesus. ये व्यक्ति यीशु मसीह के बारे में कुछ सुना था। And he must have heard how Jesus has healed many people in the house of Peter. शायद उसने सुना था कि कितने लोग यीशु मसीह ने चंगा किया था जब वो पीतर का घर में था। Jesus wasn't very far from this the Capernaum area. यीशु मसीह बहुत दूर में नहीं था ये कपरनहूम के जगह से। And there he comes towards the crowd where the people were coming. और उस उधर में जहाँ पे वो लोग इकट्ठे थे वहाँ पे वो आते थे। As he was coming, people could see that he was covered with leprosy. और जब वो आया था वहाँ पे, लोग देख पाए थे कि वो पूरा कुष्ठ रोग से भरा हुआ था। And in those days, if a person is covered with leprosy, और उन दिनों में अगर एक व्यक्ति कुष्ठ रोग से भरा रहता था, they cannot come to the place where other people are there. वो लोग वो कभी भी आ नहीं सकते जहाँ पे दूसरे लोग रहते थे। In order for other people to know they are lepers, एक अगर सब लोग जानने के लिए कि वो लोग उस रोग में प्रेरित थे, they would have to cry out, say, I'm unclean, I'm unclean, I'm unclean. वो लोग वो कुछ लोग वाले उसको हाथ उठाकर चिल्लाना था कि मैं अपवित्र हूँ, मैं अपवित्र हूँ, मैं साफ नहीं हूँ। So that the people who hear this unclean word, they will stay away from the lepers. कि जो लोग उस अपवित्र या साफ नहीं वाला सबको सुने, वो लोग वहां से निकल सके। So there was no chance for this man to ever come closer to Jesus. तो इसका मतलब ये व्यक्ति का कभी भी कोई चांस नहीं था
यीशु मसीह के पास आने का बट येट बिकॉज़ ही हैड हर्ड अबाउट जीसस क्योंकि उसने प्रभु यीशु मसीह के विषय में उसने सुना था ही समहाउ फाइंड्स हिज वे टुवर्ड्स दिस क्राउड वो किसी तरह ये वो इस जो भीड़ के तरफ वो चलने लगा ही डिड नॉट अलाउ द लेप्रोसी टू स्टॉप him to come to Jesus. उसने इस जो ये जो कुष्ठ रोग उसको हो रहा था, उसको उसने allow नहीं किया प्रभु यीशु के तरफ चलने में बाधा बनने के लिए. He could have thought like this. वो इस तरह सोच सकता था. I am unclean. मैं साफ नहीं हूँ. And I'm not allowed to go towards the other people. मैं मुझे allow मुझे I'm not allowed to go. हमें अनुमति नहीं है वहाँ जाने के लिए. अनुमति नहीं है कि दूसरे के भीड़ में जाने के लिए. And even if I go, they will just kill me. अगर मैं वहाँ पे जाऊँ तो वो लोग मुझे मार भी डालेंगे. And I have all over my body this leprosy. और मेरा पूरा शरीर में कुष्ठ रोग है. He could have remained in his miserable condition and never come to Jesus. वो उस अपना दुख वाला परिस्थिति में रह सकता था और कभी भी यीशु मसीह के तरफ नहीं आ सकता. But he said, "No, I will not allow this leprosy to stop me from going to Jesus." लेकिन उसने ये बोला था अपने हृदय में कि कभी भी मैं ये कुछ लोग को अनुमति नहीं दूंगा कि मुझे यीशु के तरफ चलने में बाधा दे. Leprosy is symbolism of the sinful lifestyle we have today. ये कुछ लोग ये दिखाता है आज में जो हम लोग पाप का जीवन आज जी रहा है. Sometimes our sins, just like leprosy. Block us to come to Jesus. कभी कभी क्या होता है हम लोग का जो खुद का पाप है ये ब्लॉक करता है यीशु मसीह के तरफ चलने में. If this man waited for leprosy to be healed in order to come to Jesus. ये अगर व्यक्ति अगर जो कुष्ठ रोग था उसको चंगाई पाने के बाद यीशु के तरफ चलने में वो सोचता. Leprosy would destroy his life. तो कुष्ठ रोग उसका जीवन को खत्म कर देता. He would never be able to come to Jesus. कभी भी वो यीशु के तरफ चल नहीं पाता. Because leprosy eats the body from inside out. क्योंकि कुछ रोग ऐसा है जो शरीर को अंदर से बाहर तक खा देता है. It destroys your organs in different places. वो आपका जो शरीर में जो organs है उसको खा दूसरे जगह में वो खत्म कर देता है. Have you seen any lepers these days? कभी भी आपने कुछ रोगी को देखा है? You have not seen, because now leprosy is almost eradicated. अभी आप लोग ने नहीं देखा है क्योंकि अभी कुछ रोग को पूरा खत्म कर दिया. When we were children, I still have some friends who have lepers. मेरा कोई मैं जब छोटा था तब मेरा कोई दोस्त थे जो कुछ रोग में पीड़ित थे. Their nose is fallen. उन लोग का नाक गिर गया था खोल के. Ears fallen. उन लोग का कान भी गिर गया था खोल के. Fingers fallen. उंगली भी फोल गिर गया था. Leprosy is a disease that doesn't eat simply. ये कुछ लोग ऐसा एक बीमार है जो खाली खा नहीं देता है. It takes away the sense of pain from your skin. ये क्या करता है आपका जो शरीर का जो कष्ट पाने वाला जो सेंस है उसको खत्म कर देता है. So if I have a slight wound on my nose. तो इसका मतलब अगर कोई मेरा नाक में कुछ मतलब कुछ मैंने कुछ इंजरी खाओ है. Then I keep on scratching and touching, scratching, but I don't feel any pain. तो क्या होता है उस घाव को मैं ऐसे पकड़ते रहता हूँ, उसको मैं खुजलाते रहता हूँ, लेकिन मुझे कुछ कष्ट नहीं अनुभव होता. Then it gets infected and infected. और वो वहाँ पे उसको वो ज़्यादा ख़राब होते जाता है. And same way, I keep on scratching in my ears, and I have no idea there is wound. और मैं अपना कान को भी ऐसे खुजलाते रहता हूँ, मुझे मालूम भी नहीं चलता है कि यहाँ पे कुछ मतलब जख्म है. I may twist my finger and break it and I still feel no pain. और क्या होगा मैं अगर इस उंगली को भी घुमा के तोड़ देता हूँ उस समय मेरा कुछ कष्ट महसूस नहीं होगा. Leprosy takes away the sense of pain from part of body. और कुष्ठ रोग क्या करता है जो हम लोग का कष्ट पाने वाला जो सेंस है शरीर में उसको खत्म कर देता है. Same way when you live in sin. इसी तरह जब आप लोग पाप में जीते It takes away the sense of the presence of God in your life. ये क्या करेगा आपका जीवन में जो परमेश्वर का उपस्थिति है उसको वो लेके जाएगा. It makes you desensitized. It makes your heart so hardened. ये क्या करता है आप लोग का हृदय को इतना कठिन कर देता है. If you tell a lie, you don't feel any pain in your heart. और क्या करता है आप अगर झूठ बोलना लगते हैं तो आपको हृदय में कुछ भी महसूस ही नहीं होता. If you steal something, you don't feel any guilt. अगर कुछ आप चोरी करते हैं तो कुछ भी महसूस नहीं होता है.
Because the sinful lifestyle has killed your conscience. 그게 아까 पाप में रहने वाला जीवन आपका जो कॉन्साइंस है उसको मार डाला. So when someone shares the gospel, it doesn't touch you anymore. इसलिए कोई जब आपको गॉस्पेल को प्रचार करता है, आपका हृदय में कुछ होता ही नहीं. How much pastor is telling you to pray and read the Bible, you don't want to. आप लोग का पास्टर जितना भी आपको प्रार्थना करने के लिए बाइबल पढ़ने बोल रहा है, आपका हृदय में छूता ही नहीं. How much I say cry out to Jesus and you don't want to. आप लोग को मैं जितना भी बोलता हूँ आप प्रभु यीशु मसीह को दिल से पुकारिए, आप लोग नहीं चाहते. Because the sin has taken away your sensitivity or the hunger and thirst for God. क्योंकि पाप ने आपका जो सेंस है प्रभु के तरफ और जो प्रभु के तरफ भूख है उसको लेके चला. But this leper was different. लेकिन ये जो कुष्ठरोगी था ये अलग था. He said, I don't want to die in my leprosy. ये इसने बोला था कि मैं अपने कुछ रोग में मरना नहीं चाहता. I want to see this Jesus. मैं इस जीसस को देखना चाहता. So as soon as he came, he saw Jesus. इसलिए जब वो आया उस जीसस को देखा. He fell with his face to the ground. उसने अपना मुखों के बल भूमि में गिर गया. He did not say, Jesus, what kind of a wicked God you are. उसने आके नहीं बोला, यीशु मसीह तू कैसा एक दुष्ट परमेश्वर है. How much you are favoritism, you are doing favoritism to other people and me. तुम कितना दूसरे को अच्छा पाते हो और मुझे नहीं पाते. This crowd is so healthy and happy. ये पूरा भीड़ इतना स्वस्थ है और आनंदित है. But I live in such kind of a misery, I'm going to die in sin. लेकिन मैं ऐसा एक दुख में रहता हूँ और मैं पाप में मर जाऊँ. Instead of saying that, ये बोलने ये बिना बोले, he fell to his knees on the ground. उसने क्या किया, वो अपने घुटने के बल भूमि पे गिर गया. He was not even able to look at Jesus. वो यीशु मसीह को भी देख नहीं पाया. And all he could do is cry out from the ground. और उसने भूमि में गिर के वो रोने लगा, प्रभु को बुलाने लगा. Falling on his face is an utter helplessness. वो जो अपने मुंह के बल जो भूमि में गिर गया था, ये एक ऐसा परिस्थिति है जहां पे वो निराशा हो गया. This was the end of his life. ये उसका जीवन का अंतिम चरण था. There was no other solution. कोई भी दूसरा सॉल्यूशन नहीं था. So, as leprosy was destroying, it was also killing his life from the community. जैसे कुछ लोग उसका जीवन को खत्म कर रहा था, उसका जीवन भी उस कम्युनिटी से उसको खत्म कर रहा था. In the same way, if we harbor sin in our life, इसी तरह अगर हमें पाप में कंटिन्यू जीते रहते हैं, it will destroy our relationship with God. ये परमेश्वर के साथ हमारा जो रिश्ता है इसको खत्म कर देगा. It will destroy our relationship with one another. और ये हमारा जो relationship एक दूसरे के साथ है ये भी खत्म कर देगा. And eventually it will destroy our life. और अंतिम में क्या करेगा, ये हमारा जीवन भी खत्म कर देगा. That is why this leper doesn't want to miss the chance. इसलिए ये कुष्ठरोगी ये जो चांस है इसको खोना नहीं चाहता. It was now or never for him. उनके लिए ये आज या आज ही मिलना पड़ेगा, नहीं तो कभी नहीं होगा, ऐसा उसका परिस्थिति था. In Isaiah 55, the prophet said, God said, seek the Lord while he may be found. Isaiah chapter 55 verse 6 में बोला है कि परमेश्वर को ढूंढो जब वो उपस्थित है. Call on him while he is near. और जब उसको पुकारो जब वो निकट है. This leper would have no other chance where he would meet Jesus so close. एक उस लोगों का दूसरा शायद चांस भी नहीं मिलता कि जब वो यीशु मसीह को इतना नजदीक मिलता. So he cried out to him. इसलिए उसने पूरा दिल से पुकारा यीशु को. How about you? आप लोग कैसे पुकारते? Are you close to Jesus? आप लोग प्रभु यीशु के साथ नजदीक हैं? For you may not take church very seriously. आप लोग शायद गिरजा को बहुत सीरियसली नहीं ले सकते. This may be your village. लेकिन ये This may be your village. ये आपका गांव हो सकता है. This may be the town where Jesus is coming. ये आपका वही शहर हो सकता है जहाँ पे यीशु आ रहा है. This may be the place where you will see Jesus. ये ऐसा वो जगह हो सकता है जहाँ पे हम यीशु को देखेंगे. But if you are not like this leper, लेकिन अगर आप ये कुष्ठ रोगी जैसा नहीं है, you will miss him. आप उसको खोएंगे. He may pass from here on to others' life. ये आपका जीवन से दूसरे का जीवन में वो चला जाएगा. You will still be covered with your sin. आप अपने पापों में ही रह जाएंगे. You will still be covered with your misery. आपका दुख में ही आप रह जाएंगे. But you don't have to. लेकिन आपको वैसा नहीं जीना है. Jesus is not here to destroy us. प्रभु यीशु मसीह यहाँ पे हमें ढंग से करने नहीं आए. He is here to save us. ये उसने वो हमें यहाँ पे यहाँ से वो उठा लेने आए.
This leper could do nothing to save himself. ये जो कुष्ठ रोगी है, ये कभी कोई भी कुछ नहीं कर पाता उसको बचाने के लिए. But he could do only one thing. लेकिन ये वो एक ही चीज कर पाता था. That is to look to Jesus. वो यीशु मसीह पे ध्यान दिया. And cry out to him. वो उसने पुकारा यीशु को. Look to Jesus. प्रभु यीशु को आप लोग देखो. In Hebrews chapter 12 said, looking unto Jesus, we remove all this entanglement of sin. और हिब्रूस में किताब में बोला गया है कि अब प्रभु यीशु को देखो. Looking to Jesus is another word, believing in Jesus. प्रभु यीशु मसीह को देखना मतलब प्रभु यीशु मसीह पे भरोसा रखना, विश्वास करना. You turn to him. आप लोग उनके तरफ वापस चले जाओ. You may be stinking, you may be smelling. आपका शरीर से शायद दुर्गंध निकल रहा है, शायद आपको पूरा आपका पूरा खराब स्मेल निकल रहा है, फिर भी आप यीशु मसीह की तरफ घूम जाते हो. Covered with your sinfulness. आप अपने पापों से पूरा भरा पूरा हो सकता है. You don't know what to do with your sins. आप नहीं जानते कि आपको क्या करना है. But you can look to him. लेकिन आप उनको देख सकते हैं. And you can cry out to him. लेकिन आप उनको दिल से पुकार सकते हैं. Because he is nearby to those who look to him. क्योंकि वो नजदीक है उनके तरफ जो उनको देख रहा है. If you don't look to him, अगर आप उनको नहीं ध्यान देते, if you don't cry out to him, अगर आप यीशु मसीह को नहीं पुकारते, your sin is going to eat you alive. आपका पाप आपको ही खा जाएगा जिंदा जिंदा. So the leper said, Lord, if you are willing, make me clean. इसलिए ये कुष्ठ रोगी ने यीशु मसीह को बोला था, अगर प्रभु आप चाहते हो तो मुझे चंगाई दो. Lord, I know I am a sinful person. प्रभु मैं जानता हूँ मैं बहुत पापी व्यक्ति हूँ. Lord, I know I have offended you many times. प्रभु मैं जानता हूँ कि मैं बहुत बार आपको मैंने कष्ट दिया है. Lord, I know I don't deserve anything. मैं प्रभु मैं जानता हूँ कि मैं कुछ deserve नहीं करता. But if you are willing, लेकिन आप अगर चाहते हैं, you can make me clean. लेकिन आप मुझे चंगाई दे सकते हैं, साफ कर सकते हैं. Leprosy is a disease. एक अभी देखिए कुछ लोग एक बीमार है. He should be saying, Lord, heal me. वो उसको बोलना है. वो शायद उसको बोलना पड़ता था कि प्रभु मुझे चंगाई दो. But he said, Lord, make me clean. लेकिन उसने बोला प्रभु मुझे साफ करो. Because leprosy and sin they go together. क्योंकि कुष्ठ रोग और पाप एक साथ ही जाता है. Leprosy makes the body very dirty. कुष्ठ रोग शरीर को बहुत गंदा बना देता है. इसीलिए this is why even sin makes us so unclean, unworthy. और इसीलिए पाप भी हमारा हमें इतना गंदा कर देता है और हमें परमेश्वर के सामने बहुत खराब कर देता है. That's why he said, Lord, if you are willing, make me clean. इसलिए उन्होंने बोला प्रभु अगर आपको आप चाहते हो तो मुझे साफ करो. In our life also, if we don't cry out to Jesus to cleanse us from all our sins, अगर हमारे जीवन में भी अगर हम प्रभु यीशु को नहीं बुलाते हैं कि प्रभु यीशु हमें सारे पापों से हमें बचाओ, we will continue to live under the bondage of sin. हम रोज पाप के बंधन के नीचे ही रहेंगे. But if we call on Jesus, लेकिन अगर हम यीशु मसीह को पुकारते हैं, he will never reject anyone who comes by faith. वो कभी भी किसी को reject नहीं करेगा अगर वो विश्वास से आता है. And he said, I am willing. और वो बोलेगा कि मैं चाहता हूँ. What do you need from Jesus? प्रभु यीशु मसीह से आप क्या चाहते हैं? Do you need forgiveness? आपको यीशु मसीह से माफ समा चाहिए? He is willing to forgive you. वो आपको समा करने के लिए रुक रहा है. Do you need healing in your body? अगर आपके शरीर में चंगाई चाहिए, He is willing to give you. वो आपको वो चंगाई देने के लिए रुक रहा है. Do you need deliverance from poverty? आपको जो दुख और गरीबी से आपको सॉरी गरीबी से आपको छुटकारा चाहिए कि नहीं? What is this noise coming from? If you need healing, God is going to heal you. अगर आपको चंगाई चाहिए तो परमेश्वर आपको चंगाई देगा. If you need deliverance from poverty, He is willing to do it. अगर आपको गरीबी से छुटकारा चाहिए वो करने के लिए राजी है. But it all depends on your attitude. लेकिन ये सब कुछ आपके खुद का एटीट्यूड में ये निर्भर करता है. Do you take Jesus the way leper is taking? आप प्रभु यीशु को ऐसे ही लेते हैं क्या जैसे ये कुछ लोगों ने लिया था? Picture the leper. Close your eyes and imagine the leper's condition. आप अपने आंखों को बंद करके प्रभु ये कुष्ठ रोगी का जीवन का बारे में ध्यान दीजिए.
Here people are crowding around Jesus. यहाँ पे प्रभु यहाँ पे इसुमस के सालों और लोग इकट्ठे हुए थे. This leper appears from nowhere. ये कुछ रोगी कहाँ से निकल आता है? And if the people knew this is a leper, they would have kicked him out long before. अगर ये लोग जानते कि ये कुष्ठ रोगी है, तो वो लोग उसको लात मारते नहीं, वहाँ से भगा देते. So he must have sneaked in to see Jesus from nearby. शायद वो दूर से ही पूरा एकदम हृदय को मान लिया था कि मैं यीशु मसीह को मिलकर जाऊं. And as soon as he saw Jesus, जब वो यीशु मसीह को वहां पे देख लिया था, he falls to the ground on his face. वो भूमि पे अपना मुख के बल गिर जाता है. And from there he's screaming out, Lord, if you're willing, make me clean. और वहां से वो चिल्लाने लगा, प्रभु अगर तुम चाहते हो तो मुझे साफ करो. Or do you think that you are like a very special person? या आप अपने आप को बहुत विशेष व्यक्ति सोचते हैं ऐसे बेहतर हैं? Jesus must come to you. या यीशु मसीह आपके पास आना चाहिए. He must do something for you. ये आपके लिए कुछ करना चाहिए. If he wants to do something in my life, he must come and tell me. आप अगर ऐसे सोचते हैं कि वो अगर कुछ करना चाहते हैं, वो आके मेरे जीवन में करना चाहिए. If you have that attitude, अगर आपके आप ऐसा दिल से जीते हैं, you will never experience the redemption that Jesus is willing to give. आप कभी भी यीशु मसीह के उद्धार को आप कभी भी उसको आपको नहीं मिलेगा. Many times we treat Jesus as if he is our servant. बहुत बार हम यीशु मसीह को ऐसे सोचते हैं कि जैसे वो हम लोग का दास है. And if he doesn't do something, we get angry at him. अगर वो कुछ नहीं करता है तो हम बहुत गुस्सा हो जाते हैं. But the leper said, Lord, you are the master of my life. लेकिन उस कुष्ठ रोगी ने बोला था कि प्रभु तुम मेरा मालिक हो मेरा जीवन. And he bows at the feet of Jesus. और वो प्रभु यीशु मसीह का चरणों में ऐसे गिर जाता है. It is an utter dependence on the lordship of Jesus Christ. ये बहुत हमें निर्भर होना है प्रभु यीशु मसीह का प्रभुता में. And cry out with absolute shamelessness before the people. और हमें प्रभु यीशु को पुकारना है यदि भी लोग हमें लज्जा में गिराते हैं. If you want to be a dignified person, oh, I am not that kind of weak person. अगर आप ऐसा व्यक्ति बनना चाहते हैं कि या मैं कमजोर व्यक्ति नहीं हूँ, दिखाना चाहते हैं आप. I don't want to cry out to Jesus like a hopeless person. मैं प्रभु यीशु को एक निराशा जैसा व्यक्ति को जैसे नहीं बुलाना चाहता. I am happy. मैं बहुत स्वस्थ में हूँ, मैं बहुत खुशी हूँ, ऐसा दिखाना चाहता है. I have enough money. मेरे पास बहुत सारा पैसा है. Pride will eat you alive. अभिमान आपको जिंदा जिंदा खा लेगा. If you come to church and when worshiping them, if you feel, oh, why should I raise my hand? अगर आप चर्च में आते हैं, अगर आपको ऐसा फीलिंग आता है, मैं वर्शिप के टाइम में क्यों हाथ उठाना? When we are singing song and worshiping God and crying out, other people are weeping, and you think that, oh, you're special, you're a dignified person. अगर हम लोग वर्शिप कर रहे हैं, बहुत लोग गीत गा रहे हैं और रो रहे हैं, फिर आप सोच रहे हैं कि मैं तो बहुत स्पेशल व्यक्ति हूँ. You have an attitude that I have got everything right in my life. और आपको ऐसा अगर attitude है कि मेरा जीवन में तो सब कुछ ठीक है. You will never enjoy the kind of deliverance Jesus is coming to give to you. तब आप प्रभु यीशु मसीह का जो छुटकारा है, वो आपको कभी नहीं मिलेगा. So cry out to Jesus means you are willing to humble yourself. प्रभु यीशु को पुकारना मतलब आप पूरा हृदय से आप नम्र बनना चाहता है. You are willing to confess how sinful you are. कॉन्फेस करने के लिए रहती है कि आप कितना पाप में. How selfish you are. आप कितना selfish है. How proud you are. आप कितना अभिमानी है. How much greedy you are. आप कितना लोभी है. How much dirty thinking in your mind you have. आपका मन में कितना गंदा ठोस है. How much lies you have spoken. आप कितना झूठ बोलते हैं. How much gossip you have done against other people. आप कितना दूसरे के विरोध में कितना गंदे बातें करते हैं. How much hate you have in your heart. आपका हृदय में कितना जहर. How you have destroyed your life with all kind of addictions of alcohol and drugs. अब अपना जीवन को कितना बर्बाद कर दिया दारू से और ड्रग्स से, एडिक्शन से. And you come to Jesus like the leper, so Lord, have mercy on me. और उसके बाद अब प्रभु यीशु मसीह के पास आइए और बोलिए, प्रभु यीशु मसीह मुझे सहायता कीजिए. I need cleansing. मुझे चाहिए, आप साफ कीजिए. I need forgiveness. मुझे क्षमा चाहिए. If you come to Jesus like that. अगर प्रभु यीशु मसीह के तरफ अगर आप ऐसे आते हैं, you will enjoy healing in your body. आप अपना शरीर में चंगाई को पाएंगे. You will enjoy blessing in your finances. आपका जो पैसा है उसमें भी आप आशीष को पाएंगे. You will enjoy peace in your mind. और आपका मन में आशीष को पाएंगे, आप शांति को पाएंगे. You will enjoy respect in your society, community. सोसाइटी में आप सम्मान को पाएंगे. I know many of us are going through a lot of hardships. मैं जानता हूँ हम लोग का बीच में बहुत सारे बहुत कठिनाइयों से जा रहे हैं.
Jesus said, I am willing to help you. प्रभु यीशु मसीह आज बोल रहा है कि मैं तैयार हूँ सहायता करने के लिए. I am willing to take you out of your miserable condition. मैं तैयार हूँ आपको वो दुर्दशा दुख से निकालने के लिए. But are you willing to fall on your face? लेकिन बात यह है कि आप तैयार है क्या कि आप अपने मुखों के बल प्रभु यीशु मसीह के सामने आएंगे? Are you willing to do anything that is necessary to cry out to God? आप तैयार हैं कि आप सोच के देखें कि प्रभु यीशु मसीह को पुकारने के लिए हृदय से आप कुछ भी करें? This man's leprosy left him. ये व्यक्ति का जो कुष्ठ रोग था ये पूरा खत्म हो गया. And Jesus told him, go and do the rituals in the temple. और यीशु मसीह ने बोला कि जाके मंदिर में जो जो काम करना है उसको जाके करो. Don't tell anybody, but tell the priest. किसी को मत बोलो, वहाँ पे जो याजक है उसको बोलो. So that they will also know what I am doing. कि वो याजक भी जान पाए कि मैं क्या कर रहा हूँ. Don't tell to the villagers. जाके गांव वालों को मत बोलो. But tell to the person who is supposed to know this. लेकिन उस व्यक्ति को जाके बोलो जिस व्यक्ति को ये बोलना जरूरी है. The priest were supposed to perform the cleansing ceremony. वो जो वहाँ पे जो याजक था वो लोग जो साफ का जो सेरेमोनी है या रिचुअल है उसको वो लोग करता था. They also had to know that Jesus has the power to cleanse leprosy. उन लोगों को भी जानना है कि यीशु मसीह के पास शक्ति है कुष्ठ रोग को चंगाई करने की. And when this man went about, the news spread everywhere. और ये व्यक्ति जब यहाँ से वहाँ तक गया तब ये जो न्यूज़ है ये चारों तरफ चला गया. And many other people came and received healing from their sicknesses. और बहुत सारे लोग वहाँ पे आए और उनसे चंगाई को पाए. If you and I cry out to Jesus from the bottom of our heart, अगर आप और मैं प्रभु यीशु मसीह को पुकारते हैं पूरे दिल से, if we you and I humble ourselves and become nothing in the sight of God, अगर आप और मैं प्रभु परमेश्वर के सामने अगर हम लोग नम्र बन जाए और परमेश्वर के सामने कुछ भी ना बन जाए, we experience divine blessings in life. हम तो प्रभु का आशीष को हम लोग एक्सपीरियंस करेंगे, हमको मिलेगी. But we also become the channel of God's blessing for other people. और उस समय हम क्या बन जाते हैं दूसरे लोगों के लिए, हम लोग आशीष का एक माध्यम बन जाते हैं. We are strata dependents. प्रभु यीशु मसीह के पास आप पूरा निर्भर होकर हो गया. And willing to remove all sin from our life. और आप तैयार हो जाओ आपका जीवन से जो भी पाप है उसको हटाने के. Just like this leper was completely cleansed. जैसे ये कुष्ठ रोगी पूरा उसको साफ कर दिया गया था प्रभु ने. We have to be fully cleansed from the power of sin and the presence of sin in our life. और हमें भी ऐसे ही पूरा साफ बनना है पाप का शक्ति से और पाप का उपस्थिति से हम लोग का जीवन में. We cannot do ourselves. हम लोग ये अपना शक्ति से नहीं कर सकते. We can only look to Jesus. हमें खाली प्रभु यीशु मसीह को देखना है. He can do it. ये वो कर सकता है. He will do it. और वो करेंगे. If you are struggling today with sin, अगर आप पाप से आज अब struggle कर रहे हैं, if you look to Jesus, अगर आप प्रभु को देखेंगे, tomorrow you will overcome that sin. आप वो पाप को भी वहाँ से overcome करेंगे. But many times we only look to our leprosy, look to our sins. लेकिन बहुत बार हम अपने पापों को ही देखते रहते हैं. We look to our sin and say, oh, I don't want to go to church. और आप पाप को देख के आप ऐसे सोचते कि मैं चर्च में नहीं जाना चाहता. We look to our sins and say, oh, I am not a good person. आप पाप को देख के बोलते सोचते कि मैं अच्छा व्यक्ति नहीं हूँ. We look to our sins and we don't want to do anything for the kingdom of God. और पाप उस पाप को देख के हम ऐसा लगता है हम परमेश्वर के राज्य के लिए कुछ नहीं करेंगे. Don't look at your sin. आप अपने पाप को मत देखिए. Don't look at your leprosy. आप अपना कुष्ठ रोग को मत देखिए. Look at Jesus. प्रभु यीशु को देखिए. And don't cry out to your sin. और आप पाप को मत रोइए. Don't talk about your sin. पाप के विषय में आप बातें मत करते रहिए. Don't talk about your problems. आप प्रॉब्लम का विषय में मत बोलते रहिए. Talk to Jesus. प्रभु यीशु को यीशु से बातें कीजिए. He is willing to deliver us from all our misery. वो तैयार है हमें सभी प्रकार का दुख से वो उद्धार करने के लिए. So let us call upon him. इसलिए आइए हम उनको पुकारें. If you are covered with sin, अगर आप पाप से भरे हुए, come to Jesus and fall on your face before him. प्रभु के यीशु मसीह के पास आइए और अपने मुखों के बल वहाँ पे गिरिए. He is willing to cleanse anyone that recognizes one's sinfulness. वो किसी को भी साफ करने के लिए तैयार है जो अपने पाप को देखा, जिसको भी पाप दिखाई देता है अपने जीवन में. But if you allow sin in your life, लेकिन अगर आप पाप को अपना जीवन में लेते रहेंगे, it will destroy your life. वो आपका जीवन को ध्वंस कर देगा. How much you try to come out of your problems, you will not be able to. जितना भी आप चेष्टा करेंगे आपका प्रॉब्लम से बाहर निकलने के लिए, कभी भी आप नहीं निकल पाएंगे. But if you invite Jesus, लेकिन अगर आप
इस यीशु मसीह को अगर पुकारते हैं हृदय में, He will help you. वो आपको सहायता करेगा. Is Jesus in your town? आपका जो शहर है छोटा सा वहाँ पे जीसस है क्या? Is Jesus in your house? आपका घर में जीसस है? Have you seen him? आपने कभी देखा है उसको? Have you seen Jesus? आपने किसी को जीसस को देखा है कभी? This leper saw Jesus in his town. लेकिन ये जो कुष्ठ रोगी था उसने यीशु मसीह को देखा था अपने गांव में. But Jesus said, "Blessed are those who have not seen me and yet believe me." यीशु मसीह ने बोला था कि आशीषित है वो लोग जिन्होंने मुझे नहीं देखा लेकिन फिर भी मुझ पर विश्वास करते हैं. Because Jesus is present, God is present everywhere. क्योंकि प्रभु यीशु मसीह उपस्थित है और प्रभु सभी जगह में उपस्थित है. There is no place where God is not present. एक कोई भी ऐसा जगह नहीं है जहाँ पे प्रभु उपस्थित नहीं है. But because our eyes are covered with leprosy. क्योंकि हम लोग का आँख कुष्ठ रोग से भरा हुआ है. Our ears are covered with leprosy. क्योंकि हम लोग का कान कुष्ठ रोग से भरा हुआ है. Our mind is covered with leprosy. क्योंकि हम लोग का मन कुष्ठ रोग से भरा है. Our heart is filled with leprosy. हम लोग का हृदय कुष्ठ रोग से भरा है. We cannot see him. इसलिए हम यीशु मसीह को देख नहीं पाते. But if we cry out to him, लेकिन हम लोग अगर उसको दिल से पुकारेंगे, he is able to remove the leprosy from our eyes. वो हमारे कुष्ठ रोग को जो आंखों में है, उसको वो खाएगा. He will open our ears. हम लोग का कान खोलेगा. He will open our mind. हम लोग का मन को खोलेगा. He will change our heart. हम लोग का हृदय को खोलेगा. And we will be able to see Jesus right here. और हम यीशु मसीह को यहाँ पे देख सकेंगे. How many of you believe Jesus is here? आप लोग कितने में से विश्वास करते हैं कि यीशु मसीह यहीं पे है? He is here. वो यहाँ पे ही है. He is more real than the person sitting next to you. वो ज़्यादा. He is more real. उनकी उपस्थिति और वास्तविक है जो आपके बगल में बैठे हुए से. Do you understand? आपके पास में जो बैठे हैं उनसे ज़्यादा यीशु मसीह की उपस्थिति और वास्तविक है. So whoever is sitting next to you, he is more real than the person next to you. But can you feel his touch? लेकिन आप उनका जो स्पर्श उसको महसूस कर सकते हैं? Jesus reached down to the leper and touched him. Bro, Jesus यीशु मसीह वहाँ से गया और उस कुष्ठ रोगी को छुआ. And because of the touch of Jesus, और क्योंकि यीशु मसीह ने उसको स्पर्श किया, he was cleansed. वो वहाँ पे साफ हो गया. Today all you need is one touch from him. इसलिए आज आप सभी को एक ही स्पर्श चाहिए यीशु मसीह से. All you need is one word, I am willing. आप सभी को एक ही वचन चाहिए उससे कि मैं चाहता हूँ. Let's all stand on our feet. आइए हम सभी पांव पे खड़े हों. Close our eyes. हम लोग का